हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में आपको बताता हूँ, अगर आपकी बाइक में चेन स्प्रॉकेट का साउंड आ रहा है और आपने चेन स्प्रॉकेट चेंज भी करवा लिया फिर भी आवाज़ नहीं जा रही है, तो उसका क्या रीज़न्स होता है। ये सब बाइक्स में क्या बोलते हैं, ज़्यादातर ये जो 200 सीसी की बाइक्स होती है इनमें ये सब प्रॉब्लम ज़्यादा आती है, चेन स्प्रॉकेट के साउंड की। ठीक है, तो मैं आपको वीडियो में बताता हूँ आप उसको कैसे सॉल्व करोगे। ठीक है, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो वीडियो के नीचे मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हो। ठीक है, तो गाइस आप सबसे पहले, अगर आपकी बाइक में चेन स्प्रॉकेट का साउंड आता है तो सबसे पहले आपको चेन चेक करनी है। ठीक है, आपको सबसे पहले चेन चेक करनी, चेन सही है या नहीं है। तो गाइस आप देख लो, तो चेन के अंदर जो आप देख रहे हो सर्कल टाइप के, ये ज़्यादा अगर लूज़ हो जाते हैं या घिस जाते हैं तो उसकी वजह से भी चेन आवाज़ करती है। ठीक है, बाकी लास्ट में आपको मैं मेन रीज़न बताऊंगा चेन का साउंड आने का। ठीक है, आपको यहाँ का जो स्प्रॉकेट है वो भी चेक कर लेना है कि अगर इसके जो टीथ होते हैं वो अगर ख़राब हो जाते हैं तो उस वजह से भी चेन स्प्रॉकेट में साउंड आता है। ठीक है, और पीछे का भी देख लेना है। तो अभी अपने केस में तो दोनों चीज़ सही है, और एक बार आपको ये भी चेक करना है चेन लूज़ तो नहीं है। ठीक है, तो ये देखो चेन ज़्यादा लूज़ नहीं है, इतनी लूज़ रहना चाहिए। इससे ज़्यादा लूज़ रहेगी, इससे ज़्यादा टाइट रहेगी तो भी दिक्कत है। ठीक है, और भी चीज़ बता रहा हूँ मैं आपको। ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको बताता हूँ। ठीक है, चेन लूज़ होने का कारण एक ये भी रहता है, और ये सब चीज़ें देख लो एक बार यहाँ से। हाँ, तो गाइस मैं आपको बता रहा था आपको क्या क्या करना है जिससे आपकी चेन की नॉइज़ बंद हो जाएगी। तो गाइस सबसे पहले, अगर आपकी चेन नॉइज़ आ रही है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ये जो मैंने अभी आपको बताया कि सामने वाला स्प्रॉकेट चेक कर लेना है। ठीक है, तो उसके बाद सामने वाला स्प्रॉकेट अगर ख़राब है तो उसको चेंज कर देना है। ठीक है, अगर पूरा पीछे वाला सही है तो ये सब करने के बाद में आपको चेन टाइट कर लेनी है, और उसके बाद आपको बाइक चला के देखनी है। ठीक है, उसके बाद भी अगर चेन आवाज़ कर रही है तो आपको क्या करना है, एक बार चेन को अच्छे से क्लीन कर लो। ठीक है, क्लीन करने के बाद क्या होता है, इसमें बहुत बार देख रहे होगे आप, अभी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मट्टी वट्टी लग जाती है, क्योंकि ये जो चेन होती है अपनी पूरी खुली हुई रहती है। तो इसमें क्या होता है, बाहर से मिट्टी धूल सब चिपक जाती है, या छोटे छोटे देख सकते हो आप, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये सब, ये ऐसे जो रेत वेत रहती है ना, ये इसके अंदर घुस जाती है। इस वजह से भी चेन स्प्रॉकेट आवाज़ करता है। पर इसके बाद भी अगर आवाज़ कर रहा है तो आपको क्या चेक करना है वो अब मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ, कि जो सबसे मेन है। ठीक है, तो देखो, इसके बाद आपको ना ये जो दिख रहा है ना, ये आपको हब दिख रहा होगा, यहाँ से दिख रहा है, ये हब के अंदर रबर होती है। ठीक है, उसको चेक करना, अगर वो ख़राब हो गई है, टूट गई है तो उसको नहीं डलवाना है। और सबसे मेन चीज़ जिसकी वजह से ये बाइकों में या कोई भी बाइकों में चेन स्प्रॉकेट बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, और अभी रिसेंटली मेरी गाड़ी में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है। तो गाइज़ यहाँ पे उनमें बेरिंग होती है। ठीक है, ये आपको दिख नहीं रही है, लेकिन यहाँ पे जो बेरिंग है ना, जो चेन स्प्रॉकेट में लगी हुई रहती है, ये बेरिंग ख़राब हो गई है, इस वजह से ना चेन स्प्रॉकेट आवाज़ कर रहा है। ये आवाज़ इसलिए कर रहा है क्योंकि ये जो बेरिंग जाम चलने की वजह से ना ये टाइट घूम रहा है। ठीक है, और अगर ये टाइट घूमेगा तो आपकी चेन आवाज़ बहुत ज़्यादा करेगी। ठीक है, और इससे एक प्रॉब्लम और है, आपकी कभी चेन भी उतर सकती है। ठीक है, क्योंकि अगर ये कभी ज़्यादा जाम हो जाएगा तो चेन पे लोड आएगा और उससे चेन उतर जाएगी। ठीक है, और ये जो अपना जो टायर है इसके अंदर की बेरिंग की वजह से भी चेन आवाज़ कर सकती है। ठीक है, तो आपको ना पूरी बेरिंगों का ध्यान रखना है। अगर ये सब आवाज़ आ रही है तो बेरिंग चेंज करवा लेना। लेकिन अगर आपका चेन स्प्रॉकेट ख़राब है तो फिर आपको ना अपना चेन स्प्रॉकेट को भी देखना है। ठीक है, अगर चेन स्प्रॉकेट सही है फिर उसके बाद ऐसी दिक्कत आ रही है तो आपको क्या बोलते हैं, ये देखना है, क्योंकि ये आप इसको हाथ से हिलाओगे ना तो ये हिलेगा। अभी ये हिल इसलिए नहीं रहा है क्योंकि मैंने इसकी जो चेन है ना अभी टाइट करी जस्ट 10-15 मिनट पहले घर पे, तो इस वजह से ये हिल नहीं रहा है। तो गाइस मुझे पता चल गया था कि ये गया हुआ है, इसको आप करवा लीजिए। ठीक है, उसके बाद ये सही हो जाएगा। तो ये इसकी वजह से हो रहा है, ये जो मेन हो रहा है ना, जो चेन आवाज़ कर रही है वो ये रीज़न की वजह से कर रही है, बाकी कोई रीज़न नहीं है चेन का आवाज़ करना। ठीक है गाइस, तो ये वीडियो में इतना ही था। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। और इधर की जो बेरिंग है इसका भी ध्यान रखना है, जो इसमें एक्चुअली कितनी 3 बेरिंग होगी, 2 व्हील में होगी और बाकी एक चेन स्प्रॉकेट में होगी। ठीक है, तो
इस वजह से साउंड आता है, बाकी और कोई रीज़न नहीं है। अभी देखो मेरे हाथ में मोबाइल है, इस वजह से हिल नहीं रही है, आपको दिखेगा नहीं, लेकिन ये देखो ये यहाँ से हिल रही है, अंदर से हिल रही है, ठीक है, ये अंदर से हिल रही है, आवाज़ कर रही है ये। जब मैं बाइक चला रहा हूँ तो बहुत तेज चेन आवाज़ कर रही है, तो ये रीज़न होता है, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय बाय, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।